नमस्कार, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, हष्ट पुष्ट होंगे, व्यस्त होंगे, मस्त होंगे। मेरा कोविड का एक्सपीरियंस क्या है, डॉक्टर से सभी से कंसल्ट करने के बाद मैंने खुद को इससे अच्छा कर लिया है, तो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ भी अपने एक्सपीरियंस शेयर कर देती हूँ। बहुत वीडियो बड़े हो जाती हैं तो मैं शॉर्ट वीडियोस में आपके सामने कुछ एक चीज़ें लेके आई हूँ। बार बार कहूँगी कि पैनिक नहीं होना है, हंसते मुस्कुराते हुए फाइट करना है। कोविड में मेन जो होता है, हमें खांसी इसका मेन लक्षण माना जाता है, और सर्दी का टाइम है, निमोनिया, फ्लू, जुकाम ये सब लगे ही रहते हैं। लेकिन अभी के जो हालात हैं उन हालातों को देखते हुए हमें तुरंत से अपनी खांसी जुकाम को बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं करना है, अपना टेस्ट कराना है, अपने डॉक्टर से राय लेना है। खुद से हमें कोई भी मेडिसिन नहीं लेनी है, चाहे वो काढ़ा ही क्यों ना हो। काढ़ा जब हम लेते हैं तो बहुत लोगों को नहीं पता होता है और दूसरे लोगों से सुन के पीने लगते हैं, तो लॉस क्या करता है कि हमारे स्वेलिंग कर सकता है, हमारे डाइजेशन सिस्टम पे असर कर सकता है। तो हमें इसके बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए कि हमें किस मात्रा में किस चीज़ को लेना है। जैसे गिलोय का ही लेना होता है, गिलोय का रस अगर आप ले रहे हैं तो वो 30 ml से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। कोई बुराई नहीं है कि हमें अपने डॉक्टर से पूछ के कोई काम करने में। मैं आज बात करूंगी खांसी जुकाम के ऊपर। अस्थमा बीमारी है कि हमारे फेफड़ों पर जो सांस लेने में हमें दिक्कत करता है, सांस लेने में थोड़ा ज़्यादा तकलीफ़ होती है। एक्सरसाइज है जो हमारे ऑर्गन्स को हेल्दी रखती है। जुकाम में जो है, हम किसी को नाक से बहुत पानी आता है, आँखों से पानी गिरने लगता है। सांस लेने में भी क्योंकि नाक बंद हो जाती है तो हमें मुंह खोल के सांस लेनी होती है, तो ड्राइनेस आ जाती है हमारे गले में। और जब खांसी होती है तो खांसी से खराशें पैदा हो जाती हैं। बहुत सारा पानी पीकर हमें खुद को डिहाइड्रेट रखना होता है। और सबसे बड़ी बात, गुनगुना पानी पिए, बिल्कुल भी ठंडा पानी इस्तेमाल नहीं करना है, घूंट घूंट कर पिए। बहुत लोगों को मैंने देखा है अपनी शान समझते हैं कि नहीं साहब हम तो ठंडा ही पानी पिएंगे, और इस तरीके से मुंह उठा के गट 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 पानी ऊपर से गिरता जा रहा है और गले से खट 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 आवाज़ होती जा रही है और पानी को पीते जा रहे हैं। ये पानी पीने का बिल्कुल गलत तरीका है। आपको स्वस्थ रखना है, हेल्दी रखना है, तो पानी को घूट घूट करके पीना है, सिप करके, जिस तरीके से हम चाय पीते हैं। और खड़े होके नहीं पीना है पानी, बिल्कुल भी। पानी हमें बैठ के पीना है। सूखी खांसी जब हो जाती है तो आप स्टीम ले सकते हैं। स्टीम लेने का तरीका क्या है कि आप एक भगोने में गर्म पानी कर लें और एक टॉवेल ले लें। नीचे वाले हिस्से से भगोने के चारों तरफ से बंद करके, और फिर उससे हमें अंदर की तरफ सांस को खींचना होता है, जो भाप लेना जिसको बोलते हैं। और नींबू और शहद डाल के, डायबिटीज़ वाले लोगों के लिए शहद नहीं लेना है, और नॉर्मल है तो नींबू और शहद डाल के आप गुनगुना पानी पी सकते हैं। सबसे खास बात, जो जगह जगह आग थू कर देते हैं ना, ये चीज़ सबसे गलत है। अरे आप तो इन्फेक्टेड हैं ही हैं, दूसरों को इससे बचाइए। हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम गंदगी ना फैलाएं। थूकने के लिए भी आपको डस्टबिन में ही ऐसा होना चाहिए जिसके ऊपर कैप है, या कहीं भी आप ऐसी जगह पे थूके जिससे और लोगों के इन्फेक्टेड होने का चांस ना बने। तो थूकना जगह जगह बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि हमारे थूक में ही सारे जर्म्स होते हैं। गुनगुना पानी लें, सूप लें, शोरबा लें, हर्बल टी ले सकते हैं, चाय पिए। चाय
जैसे बहुत सारी चाय मैंने बना के दिखाई हैं, तो आप चाय पिए कि जब स्वेलिंग आ जाती है तो स्वेलिंग को दूर करने के लिए अमरूद के पत्तों की चाय पी सकते हैं, बहुत नॉर्मल होती है। और सौंफ की चाय बना के पी सकते हैं, दालचीनी की, अदरक की चाय बना के पी सकते हैं, आपको जो सुलभ लगे। फेफड़ों में जो बलगम जमा हो जाता है इस तरीके से करते हैं तो इस तरीके से हमारे गले को भी लॉस होता है, हमारे कानों को भी लॉस होता है। तो इस तरीके से ना करें, भाप लें दिन में 3 बार, कम से कम 3 बार। कैप्सूल्स आते हैं और कैप्सूल नहीं है तो विक्स हर घर में होता है, आप विक्स डाल लें और उससे भाप लें तो आपके फेफड़ों में जमा हुआ जो बलगम है वो बाहर इजीली आपको आ जाएगा। पीठ के बल बिल्कुल भी ना लेटे, पीठ के बल लेटने के बजाय दाएं बाएं लेटें और सबसे पहले स्टार्ट करें तो आप 10-15 मिनट उल्टे होके लेटें, उल्टे होके लेटें बिल्कुल पेट के बल, ताकि हमारे जो यहाँ पे प्रेशर पड़ेगा। दाएं लेटें फिर बाएं लेटें और यही हमारी एक्सरसाइज भी होगी कि जब हम लेटे हैं तो अपने एक हाथ को जिस भी करवट से लेटे एक हाथ को ऊंचा करें और उसी साइड के पैर को भी हम ऊंचा करें और इस हाथ से छूने की कोशिश करें। 8-8, 10-10 स्टेप इस तरीके से कर लें। योग गुरुज जो हैं उनके चैनल सब्सक्राइब कर रखे हैं मैंने, तो मैं उन्हीं को देख के योग करती हूँ और एक्सरसाइज करती हूँ। तो मैंने वही सारे आसन फॉलो किए और एक्सरसाइज बहुत सिंपल सी है। तो ये लेट के, पीठ के बल ना लेट के, पेट के बल लेट के और दाएं बाएं करवट से लेट के और आप ये जो कर लेंगे तो इससे भी आपका बलगम जो है बाहर आ जाएगा, पतला होके। गाजर को ज़रूर शामिल करें, गाजर में विटामिन ए पाया जाता है। सभी प्रकार की प्राकृतिक सब्जियां, खिचड़ी अगर आप बना रहे हैं, आपके अंदर एनर्जी नहीं है, फिर कहूँगी कि आप अकेले हैं, तो आप क्या करें, जब खिचड़ी बनाएं तो उसमें कुछ ग्रीन वेजिटेबल्स आप डाल सकते हैं और इस तरीके से आपको जो है काफ़ी ज़्यादा खुद को एनर्जी देने में सहायता मिलेगी। नहीं, बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है तो ब्रेड, अंडा, गोल्डन मिल्क, ब्रोकली, अदरक, ये हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है। वेजिटेबल्स डाल के आप अंडे का ऑमलेट बना सकते हैं। टर्मरिक यूज़ करें, गार्लिक यूज़ करें, ब्लैक पेपर, कैप्सिकम। सुबह सुबह आप ऑरेंज जूस ले सकते हैं, ऑरेंज ले सकते हैं। वाटरमेलन अगर मिल जाता है आपके यहाँ, कभी कभी नहीं मिलता, अब तो सारी फ्रूट्स मिलते हैं हर समय, तो वाटरमेलन अगर मिल जाए तो बहुत बेस्ट है। और हाँ, सबसे मेन कि ये नहीं है कि सुबह ही सुबह आप काढ़ा बना के पी लें। पानी में और काढ़े में बहुत अंतर होता है, काढ़ा बहुत हार्ड होता है, तो काढ़ा हमें सुबह ही सुबह नहीं पीना है, काढ़ा हमें पीना है दोपहर के टाइम में, जब हम अपना ब्रेकफास्ट कर चुके होंगे, लंच कर चुके होंगे और हमारी बॉडी में बहुत सारा कुछ होगा, उस टाइम हमें काढ़ा लेना है। नाइट में भी हम काढ़ा ले सकते हैं सोते वक्त। ऑमलेट के साथ ब्रेड ले सकते हैं, जैम के साथ। तो आप जो भी लें अपनी डाइट को ये समझ के लें कि मुझे अभी मेरे शरीर को बहुत ज़्यादा विटामिन और मिनरल्स, जिंक, सभी की बहुत बड़ी ज़रूरत है और इन सब की मुझे पूर्ति कैसे करनी है, खुद से करनी है। टेस्ट नहीं देखना है, उनके गुण देखने हैं। आप ब्लैक टी ले सकते हैं, पालक का जूस, पालक का सूप सबसे इजी बनता है, इसमें हमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है। बस पालक को उबालना है, पीसना है और बस थोड़ा सा उसको ब्लैक पेपर यूज़ करके या जो भी आप खाना चाहते हैं स्पाइसेस, उनको ऐड करके आप नॉर्मल खा सकते हैं। 2 चुटकी हल्दी पाउडर, और कच्ची हल्दी मिल जाती है तो सबसे बेस्ट है। 1/4 स्पून टर्मरिक कोरोना वायरस को डिफीट करती है। मूंग दाल की खिचड़ी सबसे बेस्ट है। तो यहाँ मैं कहना चाहूँगी कि सूखी खांसी के लिए अगर आपको
बिल्कुल कुछ भी जैसे सिरप नहीं पीना है। मैंने कफ सिरप पिया, तो जैसे कफ सिरप अगर आपको दिख रहा है कि आप अकेले हैं, कुछ नहीं कर सकते, आप कफ सिरप पी सकते हैं। और अगर आप किचन में जा सकते हैं तो किचन में जाके आप अपने लिए सूखी खांसी के लिए सबसे बेस्ट बता देती हूँ। बिल्कुल जो लोग च्यवनप्राश खाने के शौकीन है ना, मेरे बच्चे तो बहुत टेस्ट के साथ खाते हैं, बहुत अच्छा बनता है। तो इसके लिए क्या करेंगे कि बड़ी इलायची जो आती है गरम मसाले वाली, उस बड़ी इलायची को लेना है। 4 से 5 बड़ी इलायची ले लें और इसमें 3 से 4 काली मिर्च ले लें और थोड़ी सी अजवाइन ले लें और हल्का सा इसमें थोड़ा सा भूनेंगे। तो भूनते भूनते उसका छिलका जल जाए, तवे पे इसको भून लेना है। और भूनने के बाद इसको फिर महीन पीस लेना है। तो आप सिलबट्टे पे पीसे या हमाम दस्ते में आप उसको कूट लें, उसको महीन कर लेना है। क्योंकि बड़ी इलायची ना थोड़ा उसका जो छिलका होता है वो ज़्यादा ही दरदरा हो जाता है, तो उसको अच्छे से पीस लेना है। और पीसने के बाद उसमें चुटकी भर दालचीनी का पाउडर ऐड करना है। और अगर दालचीनी की लकड़ी है तो उसको भी साथ में भून लेना है। इन सभी को पीसने के बाद इसमें आप थोड़ा सा हनी ऐड करेंगे, इतना कि बस वो गीला भर हो जाए। और जब वो गीला हो जाएगा तो फिर उसको थोड़ा थोड़ा सा उसको चाट लेना है। उसके ऊपर थोड़ा सा गुनगुना पानी पीना है। अगर आप नाइट में इसको खा के सो जाते हैं तो सुबह तक आपकी जो सूखी खांसी होती है वो बिल्कुल सही हो जाएगी। ये मेरी दादी माँ का आजमाया हुआ नुस्खा है। जब भी बच्चों को सूखी खांसी तो वो होती है ना कि खांसते खांसते जिससे आंखों से पानी गिरने लगता है, खांसी रुकती ही नहीं है, उसके लिए वो बनाया करती थी सभी बच्चों के लिए। और हम लोग च्यवनप्राश की तरह बड़े प्यार से उसको खाया करते थे। फिर कहूँगी कि ये मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, यहाँ मैंने सिर्फ आपको एक राय दी है। बहुत लोगों को मैंने देखा है कि खुद तो होते ही हैं, दूसरों को भी होपलेस कर देते हैं कि अब तेरे साथ ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो इससे डरने की ज़रूरत नहीं है। बहुत लोगों को मैंने ये चीज़ें बताई हैं तो लोगों ने बड़े चाव से इसको सुना है। कुछ लोग तो लिख के भी ले जाते हैं। तो मुझे लगा कि एक बहुत बड़ा तबका अभी भी ऐसा है जहाँ किस डॉक्टर को किस चीज़ के लिए कहाँ पर कंसल्ट करें, इस चीज़ की नॉलेज बहुत लोगों को नहीं है। उन लोगों के लिए मैंने ये पोस्ट बनाई है। मुझे पता है वो लोग इस चीज़ से बहुत दूर हैं। अभी हाल ही में हमारे यहाँ कुछ लोगों से मैं मिली हूँ तो पूछते हैं लोग कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो मैं सभी को बताती हूँ कि मैंने क्या खाया है और क्या मैंने इसमें सावधानियां रखी हैं। आपकी किसी एक चीज़ से दूसरे का भला हो रहा है, दूसरे के दिल से डर निकल रहा है, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। तो यही सोच के मैंने ये पोस्ट बनाया है। मैं भी देखती हूँ बहुत सारी जो डॉक्टर्स की, जब मैंने पोस्ट देखी तो उसमें बहुत चीज़ें मुझे ऐसी लगी जो मेरी दादी जी बताया करती थी, मेरे फादर फॉलो किया करते थे। हमारी बॉडी को जिन चीज़ों की ज़रूरत है तो उन चीज़ों को हमें लेना ही लेना है। तो मुझे बहुत ज़्यादा ये लगा, अरे ये तो डैडी किया करते थे, अरे ये तो दादाजी किया करते थे। तो इन चीज़ों से फिर मुझे बड़ा अच्छा लगा कि ये तो मुझे भी आता है, इसको तो मैं भी कर सकती हूँ। तो इसलिए मैंने इस पोस्ट को बनाया है। कृपया आप लोग अपना ट्रीटमेंट डॉक्टर की सलाह के बिना बिल्कुल भी ना करें। मैंने भी अपने डॉक्टर की सलाह के बिना एक भी टैबलेट नहीं खाया है, क्योंकि डॉक्टर्स जो हैं हमारी बॉडी के अकॉर्डिंग हमें मेडिसिन देते हैं। हर एक की बॉडी का अलग अलग हिसाब होता है, किसको किस मेडिसिन की ज़्यादा ज़रूरत है। तो यहाँ पे आपको जब भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। हाँ, किसी से अगर आपको साहस लेना है, हिम्मत लेनी है, तो आप ज़रूर बात कर सकते हैं। और यहाँ पे लेती हूँ मैं विदा। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरा ये पोस्ट पसंद आएगा। पसंद आए तो कर देती हूँ एक रिक्वेस्ट, लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। पहली बार आए हैं तो बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें।
हंसते रहें, हंसाते रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।